आपको भी दूसरों के मुकाबले ज्यादा ठंड लगती है तो आपके शरीर में एक जरूरी पोषक तत्व की कमी हो सकती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक विटामिन की कमी की वजह से आपको हर वक्त ठंड लग सकती है। अगर आपके शरीर में विटामिन B12 की कमी है तो आपको सर्दी बार बार लग सकती है। दरअसल विटामिन B12 लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन और ऑक्सीजन के परिवहन में खास भूमिका निभाता है। इस विटामिन की कमी के कारण हमारा शरीर लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण करने में असमर्थ होता है। यही कारण है कि इस विटामिन की कमी से एनीमिया हो सकता है। विटामिन B12 की कमी से अक्सर सर्दी जुकाम भी होते हैं। वहीं विटामिन B12 की कमी के कारण आपको अक्सर थकान या कमजोरी महसूस हो सकती है। जी मिचलाना, उल्टी या दस्त जैसी दिक्कतें भी इस विटामिन की कमी के लक्षणों की ओर ही इशारा करते हैं। विटामिन B12 की कमी आपके तंत्र और आपके पेट के स्वास्थ्य को बुरी तरह से प्रभावित करता है। अगर आपको एक साथ ऐसे लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो आपको तुरंत सावधान हो जाना चाहिए। वक्त रहते अपनी जांच करवा लें और किसी अच्छे डॉक्टर से सलाह लें। विटामिन B12 की लंबे वक्त तक कमी आपके संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए खतरनाक हो सकती है। शरीर में गर्मी पैदा करने के लिए यानी विटामिन B12 की कमी को दूर करने के लिए आप इस विटामिन से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन करें। साथ ही साथ कई परतों में कपड़े पहने, एक बड़ी परत के बजाय कई पतली परतें पहनने से शरीर की गर्मी बरकरार रहती है। ऊनी या थर्मल अंडरवियर जैसे इंसुलेटिंग आइटम चुनें। बाहर जाते वक्त अपने कानों की सुरक्षा करने वाली टोपी, दस्ताने, स्कार्फ और गर्म मोजे और जूते भी जरूर पहनें। बहुत देर तक स्थिर बैठने से बचने के लिए कम से कम 1 घंटे में एक बार उठे और घूमें। साथ ही गर्म पानी की बोतल का इस्तेमाल करें। गर्म चीजें खाएं और पिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।